दोस्तों, हर गांव में होते हैं कुछ ज्ञानी और कुछ होते हैं महाज्ञानी। इनमें से ही एक है मेरा भतीजा भोला। मैंने ट्रैक्टर खरीदा तो क्या रिएक्शन थे उसके, आइए जानते हैं वीडियो में। अरे वीरेन कहाँ है? वीरेन कहाँ है? अरे वीरेन, ए वीरेन क्या कर रहा है यार? कुछ नहीं, ये पेड़ पौधे देखने को तुम्हें सुना पता चला? मुझे नहीं पता यार। नहीं पता? नहीं पता। चाचा नया ट्रैक्टर ले लिया। चाचा ने? चाचा, अरे हो चाचा। हाँ, क्या बात, भतीजे ट्रैक्टर ले लिया? क्या है, ट्रैक्टर ले लिया बताया भी नहीं यार। अरे तो ट्रैक्टर बताने की चीज थोड़ी नहीं है, ट्रैक्टर दिखाने की चीज है। तो दिखाओ ना कौन सा लिया है। चलो दिखाते हैं तुम्हें हमने कौन सा ट्रैक्टर लिया है। सच में ले लिया? अरे बिल्कुल, कौन सा? अब दिखाते हैं। चलो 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 दिखाओ। भैया। तो भैया हमने ट्रैक्टर लिया है देसी, और जिसका नाम है मैसी। तो भतीजे ये है मैसी का डायनाट्रैक ट्रैक्टर, जिसके अंदर मिलता है आपको दमदार इंजन, एडजस्टेबल धड़ी, और बताऊं बहुत इसकी खासियत, इसमें आपको शटल शिफ्ट मिलता है। जानते हो क्या शटल शिफ्ट होता है? क्या होता है भैया, जितना ट्रैक्टर ये आगे जाता है उतना पीछे जाता है। उसके बाद प्लेटफॉर्म देखो, इधर आओ पास में आओ। प्लेटफॉर्म कैसा मिल रहा है? ये कैसा है? बिल्कुल फ्लैट। आओ भतीजे, तुम्हें और इसकी खासियत बताता हूँ। इसमें मिलती है दमदार लिफ्टिंग क्षमता, और इसके अंदर मिलता है दमदार पीटीओ पावर। ऐसा क्या? बिल्कुल। और बात एक और बता देता हूँ, अभी क्या चल रहा है, भारत सरकार द्वारा 7% जीएसटी कम कर दिया गया है। अब आपको लगेगा मात्र 5% जीएसटी। तो ट्रैक्टर सस्ता हो गया? बिल्कुल सस्ता हो गया। और उसके अलावा एक और फायदा बताता हूँ, अभी चल रहा है सीजनेबल उपहार, और अभी आ गया है भारत में त्योहारों का सीजन। तो कंपनी दे रही है आपको ट्रैक्टर खरीदने पे कुछ ना कुछ अलग से उपहार। पक्का? बिल्कुल आपको मिलेगा। आप ट्रैक्टर मैसी खरीदोगे, आपको कुछ ना कुछ उपहार कंपनी द्वारा जरूर मिलेगा। देश की धड़कन मैसी फर्ग्यूसन, बचत का त्योहार, भारत सरकार का उपहार। अरे चाचा, तुमने तो ट्रैक्टर चला भी लिया? अरे तो ट्रैक्टर रखने के लिए थोड़ी लेते हैं, चलाने के लिए लेते हैं भैया। और एक और बात बता दूं भतीजे, हाँ। 1 साल जब मैं इसको चलाऊंगा ना, हाँ। तो मैसी पे 1 लाख रुपए तक की डीजल की बचत होगी मेरी। पक्का? अरे अरे चल चल वीरेन चल। कहाँ जा रहे हो? अरे कहाँ जा रहे हो? हम जा रहे हैं मैसी बुक करने। अरे अरे जल्दी इधर आओ, भी तो और भी फीचर। तो किसान भाइयों, मैंने तो मैसी ले लिया, और हमारे पड़ोसी भी जा रहे हैं मैसी खरीदने। आप कब ला रहे हो? तो ये है ट्रैक्टर देसी, और नाम है इसका मैसी। तो किसान भाइयों, आज ही आप इसको बुक कराएं, अपने नजदीकी शोरूम पर जाएं, और क्या लेके आए? मैसी ट्रैक्टर भी खाओ देसी, और ट्रैक्टर भी चलाओ मैसी। धन्यवाद।